A lot of brilliant aspirants, a lot of brilliant candidates are not able to clear RBA grade B exam, or they in fact do not give the exam because they are weak in quants. So if you also belong to that category, then this video is a must for you. And even if you don't belong to that category, then also this video is going to give you a lot of insights as to how you should prepare for quants for RBA grade B 2024. Welcome guys to our channel anujindal.in. My name is Chetan. I'm the mentor of quant and reasoning for RBA SEB NABARD. And a brief about myself, I have done my master's in commerce from Delhi University. I have written various competitive examinations like RBI, SSC, CGL, banking examinations, CAT, etc., etc. And I have a work ex of 1.5 years with CAG as an assistant audit officer. Now guys, this is the live course which is currently running, RBA Grade B 2024 complete live course. So all the classes are being taken live by the mentors, and this is the details about the course, the validity, the pricing and all. You can also visit the website to know everything about the course, and you can also call on the number to know more about the course and the exam. That is 9999. I'll just write it 9999-466-225 on this number. And if I tell you the schedule, the live classes schedule currently running is that management class, finance class, quant and reasoning, all these classes are being held, and the timings have been kept in such a manner that working aspirants also can attend those classes. So this is the current schedule, live class schedule. Now, first of all, I would like to tell you that whenever you are preparing for any exam, या आप कोई नया subject कोई स्टार्ट करते हो, फॉर एग्जाम्पल आरबीए ग्रेड बी के लिए अगर आपका क्वांट वीक है और अगर आपको क्वांट को पढ़ना स्टार्ट करना है, तो व्हाट शुड बी द आइडियल सीक्वेंस बिफोर इवन यू स्टार्ट यू नो स्टडिंग द फर्स्ट चैप्टर, उससे पहले क्या सीक्वेंस आपकी होनी चाहिए, बिकॉज सीक्वेंस स्ट्रक्चर बहुत मैटर करता है. बिकॉज बहुत सारे एस्पिरेंट्स रैंडम वे में पढ़ाई करते हैं, वही गलती होती है कि इसीलिए वो किसी कंक्लूजन तक पहुंच नहीं पाते हैं, इसलिए सब्जेक्ट पे आपकी कमांड नहीं आ पाती है. तो सबसे पहले गाइस आता है अंडरस्टैंडिंग द सिलेबस, ठीक है, मेमोराइजिंग द सिलेबस, सिलेबस को अच्छी तरह से समझ लेना. अब मैं अगर आरबीए ग्रेड बी की बात करूं तो आपका क्वांट का सिलेबस डिफाइंड नहीं है इन द नोटिफिकेशन, वेबसाइट कहीं पे भी डिफाइंड नहीं है, बट बेस्ड ऑन द पास्ट ईयर पेपर मैं आपको दिखाऊंगा सिलेबस क्या है इसका. तो सबसे पहले हमें समझना होता है किसी भी एग्जाम का सिलेबस, दैट इज द फर्स्ट स्टेप फॉर प्रिपेयरिंग फॉर एनी एग्जाम और फॉर एनी सब्जेक्ट. Then after that, once you have understood the syllabus, then you should see the past year paper questions of that exam. जितने भी maximum आपको उस exam के past year papers मिल सकते हैं, वो आपको अच्छे से देख लेने चाहिए. तो अगर quant की बात करता हूँ, तो आपको quant section सभी past year papers का RBI का देख लेना चाहिए अच्छे से. इसका objective क्या है, the purpose is कि आपको पता चल पाए कि paper का level क्या है, maths का, quant का level क्या है. Because हर एग्जाम में मैथ्स का लेवल अलग होता है, और लेवल के साथ साथ पैटर्न ऑफ क्वेश्चंस क्या है वो भी आपको पता चलेगा. आरबीए ग्रेड बी में काफी अलग अलग पैटर्न के क्वेश्चंस होते हैं, क्वांटिटी बेस्ड क्वेश्चंस, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस, डेटा सफिशिएंसी क्वेश्चंस, तो वो आपको पता चलेगा पीवाईपी से. तो पीवाईपी जो है आप यू कैन इफ यू हैव द कोर्स, तो कोर्स में तो हम प्रोवाइड करते ही है, बाकी वेबसाइट पर भी आपको काफी कुछ मिल जाएगा, यूट्यूब चैनल पर आप देख सकते हैं हमारे पास्ट ईयर पेपर्स, ठीक है. देन पास्ट ईयर पेपर्स जब आपने देख लिए हैं, जब आपने उनको समझ लिया है पैटर्न, then next step is make a study plan. और better रहेगा कि अगर आप उसको MS Excel पे बनाओ, because MS Excel पे आपको बहुत सारे features अच्छे-अच्छे मिल जाते हैं, color coding आप कर सकते हो, tables में चीजें बना सकते हो, तो एक आपको अपना detailed study plan बनाना चाहिए. This should be your next step, because without planning, अगर planning proper नहीं होगी तो execution भी अच्छा नहीं होगा, और last step हमारा होता है execution. तो ये एक generalized sequence है जो यूनिवर्सल है, किसी भी एग्जाम किसी भी सब्जेक्ट के लिए ये एप्लीकेबल है, और ये काफी वर्क करती है. काफी टॉपर्स इनफैक्ट मोस्ट ऑफ द टॉपर्स यही टेक्निक फॉलो करते हैं, ठीक है गाइस. अब थोड़ा हम चलते हैं डिटेल में चीजों को. सो देर आर थ्री रेलेवेंट क्वेश्चन इफ यू आर वीक इन क्वांट. तो आपके सामने तीन क्वेश्चन है अब जो भी वीक है क्वांट में. सबसे पहले कि वॉट टू स्टडी, कि क्या पढ़ना है हमको, ठीक है. सेकेंड क्वेश्चन इज हाउ टू स्टडी. अब क्या पढ़ना है ये पता चल गया, लेकिन कैसे पढ़ना है, क्या अप्रोच होनी चाहिए, क्या हमारा प्लान ऑफ एक्शन होना चाहिए, क्या हमारा कोर्स ऑफ एक्शन होना चाहिए, दैट इज हाउ टू स्टडी.
एंड द थर्ड वन इज फ्रॉम वेयर टू स्टडी, सोर्सेस, सोर्सेस हमारे क्या हो सकते हैं, ठीक है। तो ये आपके सामने तीन रेलेवेंट क्वेश्चंस होंगे। अब व्हाट टू स्टडी की बात करते हैं, तो वो आपका कवर हो जाएगा सिलेबस। अगर आप सिलेबस को अच्छे से समझ लोगे, जो भी मैं आपको समझाने भी वाला हूं, तो सिलेबस अगर आप समझ लोगे तो आपका फर्स्ट क्वेश्चन एड्रेस हो जाता है व्हाट टू स्टडी। सेकंड क्वेश्चन है आपका हाउ टू स्टडी, इस पर भी हम बात करेंगे। तो हाउ टू स्टडी में बेसिकली जो मैंने आपको बताया कि आपको एक प्लान बनाना है अपना, ठीक है, स्टडी प्लान। तो स्टडी प्लान से आपका काफी हद तक क्वेश्चन आंसर हो जाएगा कि हमको कैसे पढ़ना है, इसके बारे में भी हम बात करेंगे आगे। और नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फ्रॉम वेयर टू स्टडी, तो सोर्सेस क्या हो सकते हैं, इसकी भी हम बात करेंगे। अब ये डिपेंड करता है कि आप सेल्फ स्टडी के लिए जा रहे हैं या फिर आप कोई कोर्स परचेज कर रहे हैं, वो दोनों के लिए डिफरेंट हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका हो गया थ्री रेलेवेंट क्वेश्चंस। नाउ आई विल एड्रेस ईच ऑफ दिस क्वेश्चंस वन बाय वन। तो थोड़ा सा आप सभी लोग अटेंशन पे करेंगे, दिस सेशन इज गोइंग टू बी रियली रियली फ्रूटफुल, सो प्लीज वॉच इट टिल द एंड, आपका ही बेनिफिट है इसमें। तो नाउ फर्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट टू स्टडी। तो एज आई टोल्ड यू, सिलेबस डिफाइंड नहीं है, बट बेस्ड ऑन पास्ट ईयर पेपर्स ये सारा एनालिसिस, मतलब ये सारा फाइंडिंग्स जो मैंने निकाली है, बिकॉज काफी टाइम से मैं पढ़ा भी रहा हूँ, और पास्ट ईयर पेपर्स हमारे पास पूरी कंपाइलेशन भी है 2010 से लेकर 22 तक, तो हमने सारे पेपर्स ऑलमोस्ट देखे हैं। तो उसके बेसिस पे ये जो है 16 टॉपिक्स आइडेंटिफाई किए हैं। इन 16 टॉपिक्स में से मैं अगर आपको बताऊं, तो ये जो पहले दो टॉपिक्स है, नंबर सिस्टम और सिंप्लीफिकेशन एंड अप्रोक्सीमेशन, इन दोनों टॉपिक्स में से जनरली क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते हैं इन आरबीआई ग्रेड बी, लेकिन इनको करना इंपॉर्टेंट है बिकॉज ये एलिमेंट्री चैप्टर्स हैं, इनको नहीं करोगे तो बाकी चैप्टर्स में प्रॉब्लम आएगी, इसलिए ये चैप्टर्स करने इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नंबर सिस्टम बहुत वास्ट चैप्टर होता है, लेकिन उसमें लिमिटेड चीजें हमको करनी होती है। तो बेसिकली ये जो चैप्टर्स हैं, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप इनको इसी सेम सीक्वेंस में कवर करो। ये बहुत सोच समझ के, बहुत ही लॉजिकल सीक्वेंस है, ये मैंने ऐसे रैंडमली टॉपिक्स नहीं लिखे हैं। चैप्टर वन का मतलब ये पहले होना चाहिए, चैप्टर वन के बाद टू करना है, फिर थ्री करना है, यही सीक्वेंस में करना है आपको, ठीक है। कोर्स में भी, अगर आपने कोर्स भी ले रखा होगा तो आपने देखा होगा इसी सीक्वेंस में हम आपको पढ़ा भी रहे हैं। तो ये चैप्टर्स आपके जो फर्स्ट फोर चैप्टर्स हैं, नंबर सिस्टम, सिंप्लीफिकेशन, नंबर सीरीज, क्वाड्रेटिक, ये आपके आते हैं स्पीड मैथ्स, मतलब ये टॉपिक्स जो होते हैं, ये इनके क्वेश्चन हम जल्दी सॉल्व कर सकते हैं, और ये जो नॉलेज आप इन चैप्टर से गेन करोगे, ये आपको बाकी के सभी चैप्टर्स में हेल्प करेगी नॉलेज, इसलिए इनको हमको पहले पढ़ना है, ठीक है। इसके बाद आप देखोगे एरिथमेटिक के बहुत सारे टॉपिक्स हैं, और लास्ट में आप देखोगे डेटा इंटरप्रिटेशन और मेंजुरेशन है। तो डेटा इंटरप्रिटेशन लास्ट में इसलिए रखते हैं बिकॉज डीआई जो होता है वो किसी भी टॉपिक पे बेस्ड हो सकता है, आपका परसेंटेज पे भी डीआई हो सकता है, रेशियो प्रोपोर्शन भी आपको नॉलेज यूज होगी डीआई में, एवरेजेस की नॉलेज भी आपको होनी चाहिए बिफोर यू अटेम्प्ट डीआई क्वेश्चन। और आजकल डीआई एरिथमेटिक डीआई भी आने लग गए हैं, आपने देखा होगा, जैसे कि मिक्सचर एलिगेशन पे बेस्ड डीआई आ सकता है, प्रॉफिट एंड लॉस पे बेस्ड डीआई आ सकता है, तो इसलिए डीआई को लास्ट में कवर करना चाहिए आपको। अब एरिथमेटिक में भी अगर आप देखोगे, एरिथमेटिक के जो टॉपिक्स हैं चैप्टर नंबर 5 से लेकर चैप्टर नंबर 14 तक, ये सारे एरिथमेटिक के टॉपिक्स हैं। एरिथमेटिक का अच्छा वेटेज भी होता है एग्जाम में, तो एरिथमेटिक में भी आपको परसेंटेज, रेशियो, प्रोपोर्शन, एवरेज, ये टॉपिक्स आपको पहले कवर करने चाहिए बिकॉज द कॉन्सेप्ट्स व्हिच यू विल लर्न इन दिस चैप्टर विल बी एप्लीकेबल, विल बी अप्लाइड इन रेस्ट ऑफ द चैप्टर। तो ये बहुत लॉजिकल सीक्वेंस है, इसमें आपको कवर करना है। तो व्हाट टू स्टडी एंड इन विच सीक्वेंस टू स्टडी, ये दोनों क्वेश्चन आपके आंसर हो गए। नेक्स्ट जो हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था वो था हाउ टू स्टडी। सर अच्छा आपने बता दिया क्या पढ़ना है, बट पढ़ना कैसे है सर ये भी तो बताओ, ये बहुत रेलेवेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान से समझना। तो ये एक मैंने बहुत लॉजिकल सीक्वेंस बनाई है कैसे आपको पढ़ना चाहिए, आप ध्यान से देखो। सबसे पहले मैंने लिखा है यहाँ पे, अब कैसे पढ़ना है, फॉर एग्जाम्पल चैप्टर्स मैंने आपको बता दिए, तो आप चैप्टर वन से स्टार्ट करोगे, है ना, आपने नंबर सिस्टम पिक करा, अब नंबर सिस्टम आपने चैप्टर वन पिक करा, चैप्टर वाइज चैप्टर चलना है आपको, ठीक है। नंबर सिस्टम में आप सबसे पहले क्या करोगे, उस चैप्टर के कॉन्सेप्ट पढ़ोगे, जो भी उस चैप्टर में कॉन्सेप्ट्स हैं, जो भी फॉर्मूलाज हैं, सबसे पहले आपको वो पढ़ने हैं, ठीक है। वंस यू हैव गेन्ड कमांड ओवर द कॉन्सेप्ट्स, ओवर द ट्रेडिशनल मेथड, ओवर द लॉन्ग मेथड, जब आपने उसके कॉन्सेप्ट्स पे, फॉर्मूलाज पे अच्छी कमांड बना ली, आप कुछ एग्जांपल्स भी सॉल्व करोगे, वंस यू आर कॉन्फिडेंट, फिर आप आओगे शॉर्टकट्स, उस चैप्टर में जो भी शॉर्टकट्स हैं, देन यू विल लर्न दोस शॉर्टकट्स एंड यू विल सॉल्व सम एग्जांपल्स यूजिंग दोस शॉर्टकट्स। तो पहले के दिस इज स्टेप नंबर वन, दिस इज स्टेप नंबर टू फॉर एवरी चैप्टर ऑफ क्वांट, ठीक है। स्टेप नंबर थ्री आता है, उस चैप्टर के आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे। अब जो आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे
वो भी आपको एक लॉजिकल सीक्वेंस में करने हैं। मतलब पहले आप इजी क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे, लेट सपोज आपने 15-20 इजी क्वेश्चंस करे, आपको कॉन्फिडेंस आ गया कि हाँ मैं कर पा रहा हूँ। सपोज आपने 20 क्वेश्चंस करे लेकिन अभी भी आपको कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा, तो आप और क्वेश्चंस करो, आप 10-10 क्वेश्चंस और करो। आपने 30 क्वेश्चन कर लिए इजी क्वेश्चंस, अब आपको कॉन्फिडेंस आ गया कि हाँ मैं नंबर सिस्टम के इजी क्वेश्चंस कर पा रहा हूँ। देन यू मूव टू मीडियम लेवल, मॉडरेट लेवल। फिर मॉडरेट लेवल के भी आप 10-15-20-30 क्वेश्चंस प्रैक्टिस करो, जैसे आपको लगता है कि हाँ मैं सारे क्वेश्चंस इजीली कर पा रहा हूँ, फिर आप डिफिकल्ट में मूव करोगे। तो सबसे पहले आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे विदाउट टाइमर, विदाउट टाइमर, बिकॉज पहले हमको एक्यूरेसी पे काम करना है। हमेशा ध्यान रखना, पहले एक्यूरेसी आती है फिर आपकी स्पीड आती है। जैसे कि मैंने आपको बताया, पहले आपको लॉन्ग मेथड पढ़ना है फिर शॉर्टकट पढ़ना है, ये ध्यान रखना, उल्टा मत कर देना, ठीक है? तो इजी क्वेश्चन, इजी मॉडरेट डिफिकल्ट क्वेश्चंस करने हैं आपको विदाउट टाइमर पहले। और इन क्वेश्चंस में जहां भी आप शॉर्टकट अप्लाई कर पाओ, आपने सीख लिया शॉर्टकट, हर क्वेश्चन में शॉर्टकट नहीं लग पाएगा। और स्पेसिफिकली आरबीआई ग्रेड बी की बात करूं तो आरबीआई ग्रेड बी एग्जाम में बहुत कम शॉर्टकट अप्लाई हो पाते हैं, सारे हर क्वेश्चन में नहीं हो पाते हैं। तो जहां भी आपको लगता है आप शॉर्टकट अप्लाई कर पा रहे हो, आप अप्लाई करोगे, ठीक है? आफ्टर दैट आप क्वेश्चंस, उसी चैप्टर के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे, डिफरेंट सेट ऑफ क्वेश्चंस, इजी मॉडरेट डिफिकल्ट विद टाइमर। अब आप टाइमर लगा के करोगे, फॉर एग्जाम्पल इजी क्वेश्चन में आप 1 मिनट लगा लो, मॉडरेट में 1.5 मिनट लगा लो, डिफिकल्ट के लिए आप 2 मिनट दे दो, और धीरे धीरे आपको टाइम रिड्यूस भी करना है अपना, ठीक है ना? आपको मतलब टाइमर का मतलब आपको नोट करना है कितने टाइम में आप कर पा रहे हो, ये मतलब है इसका टाइम, ताकि आप उस टाइम के प्रेशर में आपकी स्पीड बिल्ड होगी। तो पहले आप अपनी एक्यूरेसी बिल्ड कर रहे हो और फिर आप अपनी स्पीड बिल्ड करोगे। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आता है सेक्शनल टेस्ट ऑफ 5 चैप्टर्स। मान लो आपने 5 चैप्टर्स कंप्लीट कर लिए, उसके बाद आपको क्या करना है, यू हैव टू क्रिएट अ टेस्ट। फॉर एग्जाम्पल 5 क्वेश्चंस फ्रॉम ईच चैप्टर, तो 5 × 5 = 25 questions का आप एक टेस्ट बना सकते हो। अगर आपको कहीं से मिल जाता है, यू कैन परचेज दैट ऑल्सो। देखो कोर्स, अगर कोर्स ले रखा है तो कोर्स में तो हम सब कुछ प्रोवाइड करते हैं आपको, प्रैक्टिस टेस्ट, सेक्शनल टेस्ट, फुल फ्लेज मॉक टेस्ट, कोर्स में सब कुछ होता है। बट इफ यू आर गोइंग फॉर सेल्फ स्टडी ऑल्सो, तो आप अपने टेस्ट खुद भी क्रिएट कर सकते हो। जो भी आप बुक रेफर कर रहे हो, स्टडी मटेरियल रेफर कर रहे हो, यू कैन जस्ट मार्क द क्वेश्चंस एंड यू कैन स्टार्ट अ टाइमर। 25 क्वेश्चन है, लेट्स सपोज आप आधे घंटे का टाइमर लगा लो, 30 मिनट्स का, 25 मिनट्स का, और आप सॉल्व करो, तो उन 5 चैप्टर्स का आपका एक सेक्शनल टेस्ट बन जाएगा। टेस्ट आपको पूरा अटेंड करना है, फिर उसका अच्छे से एनालिसिस भी करना है आपको कि कौन से एरियाज में, कौन से चैप्टर्स में आप वीक हो, कहाँ आपने ज्यादा टाइम लगाया, कहाँ आपको कम टाइम लगाना चाहिए था, वो सारा एनालिसिस आपको खुद करना पड़ेगा। एंड लास्ट में जब आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाता है, क्वांट का पूरा सिलेबस, फिर आपको फुल लेंथ मॉक टेस्ट लिखने हैं। अब वो आप परचेज कर सकते हो, बिकॉज वो खुद क्रिएट करना मुश्किल हो जाएगा। तो फुल लेंथ मॉक टेस्ट, और आरबीआई में क्या पैटर्न है, 30 questions 25 minutes। तो यही रेशियो में आप, मतलब यही आपको स्पेसिफिकेशंस रखनी चाहिए अपने टेस्ट की, कि 30 क्वेश्चन का टेस्ट होना चाहिए, 25 मिनट, ताकि सेम एग्जाम का जो प्रेशर होगा वो आप फील कर पाओगे। तो फिर आप फुल लेंथ मॉक टेस्ट, मतलब क्वांट का, ओनली क्वांट की बात कर रहा हूँ, फिर आपको वो मैक्सिमम लिखने चाहिए। तो दिस शुड बी योर कोर्स ऑफ एक्शन, की हमें पढ़ना कैसे, हाउ टू स्टडी। दिस इज अ वेरी लॉजिकल सीक्वेंस एंड आई होप दिस इज मेकिंग सेंस टू यू ऑल्सो। नाउ द थर्ड क्वेश्चन विच वी हैव टू एड्रेस इज, सर फ्रॉम वेयर टू स्टडी। सर आपने बता तो दिया क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, लेकिन सर सोर्सेज क्या होंगी, कहां से पढ़ना है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो गाइस देखो, अगर आप बिल्कुल बिगनर हो मैथ्स में, क्वांट में, अगर आपको बहुत आइडिया नहीं है जो भी टॉपिक्स मैंने आपको बताए, तो आप सबसे पहले एनसीईआरटीज रेफर कर सकते हो। देखो एनसीईआरटीज में आपको काफी टॉपिक्स मिल जाएंगे, कुछ टॉपिक्स आपको नहीं भी मिलेंगे। तो फ्रॉम क्लास 5 to 10 की जो एनसीईआरटीज है वो आप रेफर कर सकते हो। जो टॉपिक्स आपको एनसीईआरटीज में नहीं मिलते हैं, वो आप आर एस अग्रवाल की बुक से या यूट्यूब से भी रेफर कर सकते हो, जो लिमिटेड टॉपिक्स आपको नहीं मिल पाएंगे। इसके अलावा क्लास 11 की स्टैट्स की बुक होती है, वहां से भी आपको डेटा इंटरप्रिटेशन का थोड़ा सा टॉपिक मिल जाएगा, एवरेजेस कैसे निकालते हैं, तो कुछ चीजें आपको यहाँ से एनसीईआरटी से, आर एस अग्रवाल से, आपके बेसिक कॉन्सेप्ट्स यहाँ से कवर हो जाएंगे, ठीक है? फिर आपको आर एस अग्रवाल में जो क्वेश्चंस गिवन होते हैं वो इजी लेवल क्वेश्चंस होते हैं, तो वहां से आप इजी लेवल क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस कर सकते हो। बट वंस आपने इजी लेवल क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लिए हैं, तो मैंने आपको बताया आपको मॉडरेट और डिफिकल्ट में मूव करना है। तो मॉडरेट और डिफिकल्ट लेवल जो क्वेश्चंस हैं, आप कोई भी बैंकिंग, बैंक पीओ, एसबीआई पीओ की कोई भी अलग अलग बुक्स आती हैं, जैसे कि क्वेश्चन बैंक बुक आती है किरण पब्लिकेशन की फॉर क्वांट, आप उसको रेफर कर सकते हो। या हमारी भी जो बुक है क्वांट ट्रेडिंग इंग्लिश की, वो भी अवेलेबल है अमेजोन पे, हमारी वेबसाइट पे भी आपको उसका लिंक मिल जाएगा, तो वो भी आप रेफर कर सकते हो। तो उसमें आप
इजी मॉडरेट, देखो आप वो बुक रेफर करो जिसमें वो है डिमार्केशन, इजी मॉडरेट और डिफिकल्ट, तो आपके लिए इजी रहेगा। आप एक सिंगल बुक रेफर कर सकते हो, कोई भी बैंक लेवल बुक, बैंक लेवल आरबीआई लेवल की जो बुक है, ठीक है, बैंक मतलब बैंक पीओ लेवल है ना, या फिर आरबीआई ग्रेड बी की भी कोई भी बुक आप रेफर कर सकते हो जिसमें इजी मॉडरेट और डिफिकल्ट में क्वेश्चन डिवाइडेड हो, तो उस तरीके से आप फिर क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो। तो बेसिक कॉन्सेप्ट जो आपको कवर करने हैं अगर आप सेल्फ स्टडी के लिए जा रहे हो, तो उसके लिए मैंने आपको बता दिया, अगर आपको आपका डब्बा बिल्कुल ही जीरो है, बिल्कुल ही आपको कुछ नहीं आता, तो पहले एनसीईआरटी करो, लेकिन अगर आपको थोड़ा बहुत आता है तो आप आरएस अग्रवाल से भी कॉन्सेप्ट पढ़ सकते हो, और जो टॉपिक्स आपको नहीं मिलते हैं, नहीं समझ में आते हैं, उसके लिए फिर आप यूट्यूब का सारा ले सकते हो, यूट्यूब से वीडियोस देख सकते हो, यूट्यूब पर बहुत कंटेंट अवेलेबल है, ठीक है। तो ये हो गया गाइज आपका फ्रॉम वेयर टू स्टडी। तो ये तीन क्वेश्चन मुझे लग रहा था रेलेवेंट है, इसलिए मैंने इनको एड्रेस किया। एक चीज मैं और बताऊंगा, कंसिस्टेंसी गाइज बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो मैंने आपको बताया आपको स्टडी प्लान बनाना है, लेकिन स्टडी प्लान को एग्जीक्यूट करने में बहुत लोग गलती करते हैं, कई लोग प्लानिंग अच्छी करते हैं लेकिन एग्जीक्यूशन नहीं करते हैं। तो एग्जीक्यूशन में आपको चाहिए कंसिस्टेंसी, जैसे कि अंकित बयानपुरिया की कंसिस्टेंसी आप लोगों ने देखी होगी रील्स वगैरह में, 75 डे हार्ड चैलेंज, तो अभी तो पता नहीं 100 प्लस डेज हो गए हैं, तो उस लेवल का कमिटमेंट कंसिस्टेंसी चाहिए अगर आपको क्वांट में अच्छा स्कोर करना है और कट ऑफ क्लियर करनी है तो, ठीक है। तो कंसिस्टेंसी बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक चीज और मैंने देखी है एस्पिरेंट्स की कि वो क्वांट में गिव अप कर देते हैं, तो गाइस देखो एक चीज समझना, क्वांट में जो आपकी लर्निंग होती है ना वो स्टेप लैडर के फॉर्म में होती है। आप कुछ दिन 10-15 दिन आप प्रैक्टिस करोगे आपको लगेगा कुछ बहुत इंप्रूवमेंट नहीं हो रही है, मैं अभी भी दो मिनट में क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहा था, अब भी 2 मिनट में कर रहा हूं, लेकिन गाइस आप करते रहोगे एकदम से आपका लेवल अप हो जाएगा। तो बेसिकली क्वांट की अगर मैं बात करूं तो क्वांट में स्टेप लैडर लर्निंग का होता है, आपका लर्निंग कर्व सीधा नहीं होता, स्टेप लैडर के फॉर्म में होता है। पहले आप लेवल 1 पे ऑपरेट कर रहे होते हो, आप प्रैक्टिस करते रहो फिर एकदम से आपको आप रियलाइज करोगे कि मेरा लेवल बढ़ गया है, अब मैं कम टाइम में सॉल्व कर पा रहा हूं, अब मैं मुश्किल क्वेश्चन भी सॉल्व कर पा रहा हूं, तो इस तरीके से आपकी लर्निंग रहती है। तो इसमें पेशेंस चाहिए, कंसिस्टेंसी चाहिए, गिव अप बहुत लोग कर देते हैं, बट वही डिफरेंस क्रिएट करेगा कि अगर आप परसिस्टेंट रह सकते हो। सो गाइस दैट्स इट फ्रॉम माय साइड, आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। एक मेजर प्रॉब्लम है, पेन पॉइंट है बहुत सारे ब्रिलियंट लोगों का जो मैथ्स की वजह से अटक जाते हैं, और मैंने कोशिश करी है कि उस पेन पॉइंट को मैं एड्रेस करूं। सो दैट्स इट फ्रॉम माय साइड, सो दिस इज आवर एप्लीकेशन, आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो, बाकी टेलीग्राम ग्रुप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, यू कैन ज्वाइन दैट फॉर अ लॉट ऑफ फ्री स्टडी मटेरियल एडवाइस एंड नोटिफिकेशन। इसके अलावा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर जल्दी से कर लो ताकि आप ऐसी वीडियोस मिस ना कर पाओ। ऑन दैट नोट आई विल टेक योर गुड बाय, टेक केयर, स्टडी हार्ड एंड जय हिंद।